بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ام يحسدون الناس على ما اتاهم الله من فضله وقال تعالى في موضع اخر ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اياكم والحسد فان الحسد ياكل الحسنات كما تاكل النار الحطب او كما قال عليه الصلاه والسلام صدق الله العلي العظيم محترم عزیز ساتھیوں نوجوان بزرگوں اللہ رب العزت نے ظاہری اعمال میں بہت سی چیزوں کو فرض قرار دیا ہے جیسے نماز پڑھنا روزے رکھنا اور ظاہری اعمال میں بہت سی چیزوں کو حرام قرار دیا ہے جیسے زنا کرنا شراب پینا جوا کھیلنا ٹھیک اسی طرح اللہ تعالیٰ نے دل کے اندر کی بہت سی چیزوں کو فرض قرار دیا ہے جیسے صبر کرنا حالات آئے تو اور اللہ نعمتیں دے رہے ہو تو شکر ادا کرنا یہ فرض ہے ہر مسلمان پر اسی طرح دل کے اندر کی بہت سی چیزیں اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دی ہے جیسے تکبر کرنا کینہ رکھنا بغض رکھنا عداوت رکھنا اور حسد کرنا یہ وہ دل کے امراض اور دل کی بیماریاں ہیں جس سے انسان کو بچنا ضروری ہے ظاہری اعمال جو حرام کے درجے میں ہیں اس کو تو انسان حرام سمجھتا ہے کہ بھئی شراب پینا حرام ہے جوا کھیلنا حرام ہے زنا کرنا حرام ہے لیکن دل کے اندر کی جو بیماریاں ہیں جس میں انسان کے لیے اس سے بچنا بھی ضروری ہے اور وہ حرام کے درجے کی ہے اس کو آج ہمارا معاشرہ حرام نہیں سمجھتا جیسے غیبت کرنا ہے نا اپنی زبان سے لوگوں کی برائی بیان کرنا لوگوں کے عیب بیان کرنا ان کی ہستی کے اوپر جو ہے کیچڑ اچھالنا اور حسد کرنا کینہ رکھنا ان چیزوں کو اللہ نے حرام کے درجے میں رکھا ہے اور لوگ جو ہیں اس سے اپنے آپ کو پاک نہیں رکھتے اللہ تعالیٰ اسی کو قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ کیا یہ لوگ یہودی لوگوں کے بارے میں اصل میں آیت نازل ہوئی تھی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے عزم اللہ کے نبی علیہ السلام کو السلام کے مرتبے اللہ کے نبی علیہ السلام کی شان و شوکت اور اللہ کے نبی علیہ السلام کو جو اللہ نے فضل اور کمالات عطا فرمائے تھے اس کے اوپر یہ یہودی اللہ کے نبی سے حسد کرتے تھے جلن رکھتے تھے اسی کے بارے میں قرآن نے فرمایا کیا یہ یہودی لوگوں سے اس بات پر حسد کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بہت سے لوگوں کو اپنے فضل سے کچھ عطا فرمایا ہے تو اللہ تعالیٰ جب کسی کو کوئی نعمت عطا کرتا ہے اللہ تعالیٰ جب کسی کو کوئی اپنا فضل عطا فرماتے اللہ تعالیٰ جب کسی کو شہرت عطا فرماتے اللہ تعالیٰ جب کسی کو منصب عطا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ جب کسی کو کوئی انوکھی نعمت عطا کرتے ہیں تو اس پر جو انسان اس کی نعمت کو دیکھ کر اس کے فضل کو دیکھ کر اس کے مرتبے اور منصب کو دیکھ کر جب انسان کے دل کے اندر یہ دائیہ پیدا ہوتا ہے اس کو یہ کیوں ملا اسی کا نام حسد ہے جس کو ہم جلن بولتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر یہ آیت ارشاد فرمائی دوسری جگہ بنی اسرائیل سورہ بنی اسرائیل کے اندر ایک آیت ارشاد فرمائی جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اس چیز کی توہمیں مت پڑھو جس کے بارے میں تمہیں کچھ جانکاری نہیں ہے جیسے ہم سنی سنائی باتوں پر جس طرح یقین کر لیتے ہیں اور اس یقین کے درجے میں کہتے ہیں ہاں فلانے نے یہ کام کیا کیوں میں نے اس سے سنا تھا اس کو پوچھے میں نے فلانے سے سنا تھا فلانے سے پوچھے میں نے تو فلانے سے سنا دیکھا کس نے تھا دیکھا کسی نے نہیں تھا سنی سنائی باتوں پر تحقیق کے بغیر انسان جو ہے اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ فلانے نے یہ کام کیا ہے جبکہ قرآن کہتا ہے
कि जिस चीज का तुम्हें इल्म नहीं, खबर नहीं, उसकी तोह में मत पड़ो। इन्ना समअ, बेशक कान, वल बसर, और आंखें, वल फुआद, और दिल के बारे में, कान अनहु मसूला, कल कयामत के दिन इनके बारे में तुमसे सवाल होगा, तुम्हारी गिरफ्त होगी और तुम्हारी पकड़ होगी कि कैसे तुमने सुनी सुनाई बातों पर यकीन कर लिया और उसको फैला दिया। फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम हदीस पाक में ये बात इरशाद फरमाते हैं, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इय्याकुम वल हसद, सुनो सुनो तुम जो है हसद से बचो, फ़इन्नल हसद याकुलुल हसनात, ये हसद की बीमारी इतनी जहरीली बीमारी है, ये कोरोना से भी ज़्यादा जहरीली, कैंसर से ज़्यादा जहरीली, वो जब इंसान के दिल के अंदर पेवस्त हो जाती है, ये बीमारी इंसान की जो है अच्छाइयों को, इंसान की भलाइयों को और इंसान की नेकियों को ख़त्म कर देती है, और वो इस तरह ख़त्म करती है जिस तरह एक आग लकड़ी को ख़त्म करती है। आग की खासियत ये है कि कभी किसी चीज़ को लग जाती है तो एक तो है तेज़ रफ्तार के साथ उस चीज़ को भी हलाक कर देती है और खुद आग भी अपने अंदर हलाक हो जाती है। लेकिन ये हसद की बीमारी तो ऐसी है कि इंसान के दिल में जब चली जाती है तो जिस तरह एक आग का वो दर्जा है कि धीरे धीरे किसी चीज़ को लगती है और ख़त्म करती है, इस तरह ये हसद की बीमारी जब इंसान के दिल में जाती है तो धीरे धीरे उसकी नेकियों को ख़त्म कर देती है। और वो नेकियाँ कैसे ख़त्म होती है, जब इंसान इसका शिकार हो जाता है तो फिर उस इंसान की खूबी, उस इंसान का अच्छी नियामत को देख कर अंदर ही अंदर गमजदा होना और अंदर ही अंदर परेशान हाल हो जाना, जिसकी वजह से ये आदमी जो है हासिद, जो है हसद जिससे हो जाता है, उसकी हर अच्छी चीज, उसकी हर खूबी, उसकी हर नेमत उसको जो है दिल के अंदर जो है कैंचियों की तरह चलती है। फिर ये क्या करता है, नुकसान पहुंचाने का मामला इख्तियार करता है, तदबीरें बनाता है। क्या तदबीरें बनाता है, किस तरह उसको जो है सोसाइटी के अंदर, समाज के अंदर मैं उसके लेवल को गिरा दूँ, उसका मनसब नीचे आ जाए, उसका मनसब डाउन हो जाए, उसकी क्रेडिट खलास हो जाए, उसके लिए तदबीरें इख्तियार करना। क्या तदबीरें होती है, तदबीर सबसे पहली ये शुरू होती है कि इंसान उसकी खूबियों के बजाय उसकी खामियों को तलाश करता है और राय को पहाड़ बनाकर लोगों के सामने पेश कर सबसे पहले गीबत शुरू कर देता है। गीबत होती है, गीबत से काम नहीं चलता तो बदनामियां शुरू कर देते हैं, गलत और नापाक साजिशें उसके खिलाफ यानी सरजद करता है, गढ़ता है, जिसका नतीजा ये होता है कि किसी तरह इस आदमी को हमें नीचे गिरा देना है। वो गिराने के चक्कर में खुद गिर जाता है और अपनी नेकियों को जो है अल्लाह के दरबार में ख़त्म कर देता है। हसद क्यों होता है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर मेरे और आपके माँ बाप कुर्बान हो जाए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बतलाया, हसद इंसान को दो वजह से होता है। एक वजह यह है कि इंसान सामने वाले से जो हसद करता है वो जो है माल की मोहब्बत की वजह से और ओहदे और मनसब की मोहब्बत की वजह से करता है कि आखिर इसको ही दौलत क्यों मिली, आखिर अल्लाह ने इसको ही करोड़पति क्यों बनाया, ये अभी अभी आए हैं, धंधा शुरू किया और कहाँ से कहाँ निकल गए और हम कितने सालों से यहाँ पंप जमाए बैठे हैं और हमें कोई तरक्की नहीं मिल रही, एक वजह। दूसरी वजह कि इस इंसान को मनसब मिल रहा है, ओहदा मिल रहा है, क्यों मिल रहा है, क्यों इज्जतें मिल रही है और क्यों इसके समाज के अंदर ये आगे बढ़ रहे हैं। दूसरी वजह, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हसद इंसान को जिस वजह से होता है कि जब किसी से कीना हो जाता है, बुग्ज हो जाता है, तो जब इंसान को किसी से दुश्मनी हो जाता है तो जब वो नफरत में तब्दील होती है तो उसकी कोई भी खूबी उसको अच्छी नहीं लगती, ये वजह है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फिर उसके तीन दर्जे बदला है कि हसद के तीन दर्जे हैं। पहला दर्जा ये है कि इंसान किसी की अच्छी नेमत को देखे
उसकी खूबी को देखे, उस खूबी को देखकर ये दिल में दाइया पैदा करे कि बहुत अच्छा है, और उसकी नेमत को देखकर खुशी का इजहार करे। किसी का अच्छा मकान देखा, किसी की अच्छी गाड़ी देखी, किसी की उसकी अच्छी औलाद देखी, किसी की खूबसूरती देखी, किसी का इल्म देखा, किसी का फजल देखा, किसी की इज्जत देखी, किसी का माल देखा, तो दिल में यह दाइया पैदा करे बहुत अच्छा है कि अल्लाह इसको दे रहा है, अल्लाह तू मुझे भी दे सकता है, तू मुझे भी अता फरमा। तो ये है, इसको बोलते हैं रश्क, और अरबी में इसको बोलते हैं रिब्ता। ये हलाल है, किसी की अच्छी नेमत को देखकर खुश होना, खुशी का इजहार करना, और खुद अल्लाह से दुआ करना कि अल्लाह मुझे भी ऐसी नेमत अता फरमा। किसी का मकान देखा तो हम भी नियत करें कि अल्लाह मुझे भी ऐसा मकान अता फरमा। ये जो है इसको बोलते हैं रश्क, और ये हलाल है। दूसरा दर्जा ये है कि इंसान किसी की अच्छी नेमत को देखे, चाहे गाड़ी की शक्ल में देखे, मकान की शक्ल में देखे, कारोबार की तरक्की की शक्ल में देखे, उसकी इज्जत और शोहरत की शक्ल में देखे, उसके मनसब को देखे, उसके इल्म को देखे, उसके तकवे और परहेजगारी को देखे, और ये नियत करे कि भाई मुझे मिल जावे उसके पास नहीं रहना चाहिए, मुझे मिल जाए वो नेमत उसके पास नहीं रहना चाहिए, ये हराम है। तीसरा दर्जा इससे भी खतरनाक है, कोई भी किसी की नेमत को देखकर इंसान अपने दिल में यह दाइया पैदा करे मुझे मिले कि ना मिले उसके पास नहीं रहनी चाहिए। आज जो है ना हमारा मुआशरा, हमारी सोसाइटी, हमारा कल्चर आज ये आखिरी दर्जे के हसद के अंदर डूबा हुआ है कि भाई मेरा कारोबार चले कि ना चले उसका नहीं चलना चाहिए, मेरी दुकान चले कि ना चले उसकी क्यों चल रही है, मेरे पास माल की दौलत और नियमत आवे के ना आवे उसको क्यों अल्लाह दे रहा है। आज इसी चक्करों के अंदर हम इतने आगे बढ़ गए, इतने आगे बढ़ गए कि आज हमारी नमाजें, हमारे रोजे, हमारे सदके, हमारा खैरात, ये सारी चीजों की वजह से जो हमें बरकतें नसीब होनी चाहिए वो नहीं हो रही, क्योंकि असल इंजन में फॉल्ट है, दिल में फॉल्ट है। जब तक दिलों की सफाई नहीं होगी और लिल्लाहियत पैदा नहीं होगी, आपस में एक दूसरे की खैरखाई पैदा नहीं होगी, एक दूसरे को आगे बढ़ाना, एक दूसरे की तरक्की को दिल कर आदमी के दिल के अंदर खुशी का इजहार और उसका दाइया पैदा नहीं होगा, तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते, तरक्की नहीं कर सकते। इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की एक और हदीस है, ला तुज़हिरिश शमामता लिअखीका फयरहमुल्लाहु वयबतलीका। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, तुम अपने मुसलमान और अपने भाई को किसी तकलीफ में मुबतला देखो तो उस पर खुशी का इजहार न करो, हो सकता है अल्लाह ताला उस पर रहम फरमाए और उसकी इस तकलीफ से नजात दे दे, उसकी तकलीफ को दूर कर दे और तुमको मुबतला कर दे। हमको जिससे जलन हसद हो जाता है, हम उसको जब किसी गमी में मुबतला देखते हैं, मुसीबत में मुबतला देखते हैं, तकलीफ में मुबतला देखते हैं, हमारे जुमले ये होते आरो थी जोड़ता उत्था हो जाइए, ये होते हैं कि नहीं भाई हमारे जुमले बराबर छे एने एनी जरूरत ही। हाँ, ये जो हमारे जुमले हैं ना उसी पर सरकार मदीना अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, किसी मुसलमान को तकलीफ में देखो तो उसकी तकलीफ पर खुशी का इजहार न करो। ये अखलाक की सिस्टम से ताल्लुक रखने वाली चीजें हैं। आज उसकी तरफ आज हमारी तवज्जो नहीं, फोकस नहीं है। आज हमारी नुक्कड़े देखो, आज हमारी बैठक देखो, आज हमारी मजली से देखो, चाय पर हम बैठते वहां देखो, हमारी महफिल जहां से शुरू होती है इब्तिदा से लेकर इंतहा तक हर किसी के चैप्टर और रजिस्टर खोल कर हम रख देते हैं। जैसे हार्ट वाला जो है डॉक्टर ऑपरेशन करता है दिल का और हार्ट का, इस तरह हम उसकी पूरी जिंदगी का कच्चा चिट्टा ठोल कर रख देते हैं और उसके ऊपर ही हमारी मजलिस खत्म होती है। लोगों के ऐप बयान करना, लोगों की बुराई बयान करना, और उसके ऊपर हमारी चाय खत्म हो जाती है। कभी कभी जो है अल्लाह की नेमतों का तस्किरा किया करो कि हमको अल्लाह ने कितनी अच्छी खूबियाँ दी हैं, कितनी सलाहियतें दी हैं, कितनी नेमतों में रखा है, उन नेमतों का शुक्रिया अदा करो। कभी कभी हमारी मजलिसों में दीन के तस्किरे करो कि चलो आज मैं पूछता हूँ फलाने हमारे दोस्त से कि आज तुमने कितनी नमाज वक्त पढ़ी, कितने वक्त की नमाज अदा की, कितना सदका खैरात किया, आज पूरे दिन में तुमने कितने अच्छे अमल किए, हम उसकी कारगुजारी ले।
एक दूसरे को उस पर वरगलाए कि रोजाना मजलिस बिठाने के लिए चार चार पांच पांच घंटे हमारे पास है, लेकिन अल्लाह के घर को जाने के लिए उसी मजलिस को छोड़कर अल्लाह के घर को दस कदम आने के लिए हम तैयार नहीं है। वो मजलिसों में इतना इंटरेस्ट आ जाता है कि वो बात इतनी जबरदस्त किसी के ऐप की चलती है कि उसको पूरा करना और उसके पूरा किए बगैर उस मजलिस में उठना हमारा को गवारा नहीं होता। ये चीजें हमें निकालनी पड़ेगी कि हम हमारी जुबानों को लोगों के ऐप बयान करने से, लोगों की बुराइयां बयान करने से, लोगों की खीबत करने से अपने आप को बचाना पड़ेगा और अपनी महफिलों को पाक साफ करना पड़ेगा। अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से ये बात लिखी है। अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह तो फरमाते हैं, एक आदमी जब किसी को किसी बुराई में मुब्तला देखता है और उसके अंदर वो ऐब होता है, फिर उस ऐब को अपने दोस्तों की मजलिसों में बयान करता है, तो फिर उसके बाद अगर कोई उसे टोकता है कि क्यों फलाने के ऐब को और बुराई को बयान करते हो, तो कहा मैं तो उसके सामने भी उसको बयान कर सकता हूँ। इतनी हिम्मत के साथ वो बयान करता है और ये कहता है। अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, ये इंसान की जो जुर्रत है कि जिस गुनाह में वो मुब्तला है, जिस बुराई में उसका मुसलमान भाई मुब्तला है, उसको तुम लोगों के सामने बयान करते हो, तभी तो वो गीबत है। और इस गीबत में मुब्तला होकर वो इंसान कभी कभी तो जो है ये इसके ये जुमले जो है जो ये बोलता है कि मैं जिस तरह तुम्हारे सामने बेबाकी के साथ उसके ऐप को और उसकी बुराई को बयान कर रहा हूं, मैं उसके सामने भी बयान कर सकता हूं, ये कुफ्र तक ले जा सकता है। वो ईमान से हाथ धो बैठ सकता है। इसीलिए मैमून बिन महरान रहमतुल्लाह अलैह के बारे में लिखा है, वक्त के वली गुजरे हैं, एक मर्तबा ख्वाब के अंदर जो है इनको एक आदमी हबशी गुलाम की लाश और मैयत पेश कर रहा है। वो कह रहे खाओ इसमें से, तो क्या मैं क्यों खाओ, तो कि तुम फुलानी मजलिस के अंदर जो है गीबत हो रही थी, ताकि मैंने आज तक अपनी जुबान से कभी किसी की गीबत नहीं की, किसी के ऐप को बयान नहीं किया, किसी की बुराई बयान नहीं की। तो वो आदमी उसको कह रहे हैं ख्वाब के अंदर कि फलानी जगह मजलिस के अंदर फलाने आदमी के लोग बुराई बयान कर रहे थे, गीबत कर रहे थे, और तुम खामोशी के साथ उसको सुन रहे थे। तो गीबत करने वाले को जो गुनाह होता है, वही गुनाह जो है गीबत सुनने वाले को भी होता है। हाँ, मजे से लोगों के यानी जिंदगियों को उछालते और सुनते रहते हैं। जब वो उस बीमारी में मुब्तला है, उस ऐब में मुब्तला है, उस बुराई में मुब्तला है, उसमें बुराई मौजूद है और उससे मना कर रही है शरीयत कि वो गीबत है, अगर वो उसमें मौजूद नहीं है फिर वो उससे भी बड़ा गुनाह जो है बहतान का है। इसलिए उलमाए किराम ने लिखा है कि जिसकी आप गीबत करो है ना, और जो तुम्हारे जिसकी पीठ के पीछे उसके ऐब को खोलो और उसको पता चल जाए कि फलानी मजलिस के अंदर फलाने लोग जमा होकर मेरे ऐब को बयान कर रहे थे, तो लिखा है वो आदमी तहज्जुद में पहली सब में भी अल्लाह से इस गुनाह की तौबा मांगेगा और माफी मांगेगा, उसकी तौबा कबूल नहीं होगी जब तक कि जिसकी गीबत की है उसके सामने जाकर माफी ना मांग ले, क्योंकि इसका ताल्लुक हुकूक व लिबाद से है। फिर उलमा ने दूसरा दर्जा लिखा है कि जिस मजलिस में जिसके ऐब को बयान किया उसको पता नहीं चला कि भाई फलाने ने मेरे बारे में मेरी बुराइयां बयान की है, तो अल्लाह वाले और बुजुर्गान दीन ये फरमाते हैं कि वहां भी जिन जिन लोगों के सामने मजलिस में आपने उसकी बुराई बयान की है, पहले उन्हें जाकर बतलाना पड़ेगा कि मैंने फलाने के ऐब को और बुराई को बयान किया, बड़ा गलत काम किया, मुझे माफ कर दो, फिर अल्लाह माफ करेगा। क्या हम ऐसा करते हैं? हम तो बड़ी जुर्रत के साथ लोगों के कच्चे टिच्चे खोल के रख देते हैं और इसको फखर की चीज समझते हैं कि मेरे पास फुलाना का एक पॉइंट आ गया है, वीक पॉइंट आ गया, उसको मैं पूरी यानी मंजरे आम पर लाऊंगा और पूरी सोसाइटी में इसको जाहिर करूंगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ये बात इरशाद फरमाते हैं, जब कोई किसी के ऐप के पीछे पड़ जाता है, वला तजस्सुसु, किसी की जासूसी मत करो, कुरान कहता है, तो जब किसी के ऐप के पीछे कोई पड़ जाता है और उसके ऐप को टटोलता रहता है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं तो अल्लाह ताला भी उसके ऐप के पीछे पड़ जाते हैं। और जब अल्लाह किसी के ऐप के पीछे पड़ जाता है तो फिर अगर वो घर के अंदर और अपने मकान के अंदर और अपने कमरे के अंदर वो लॉक करके अंदर भी अगर कोई बुराई करता है, अल्लाह उसको जलील और रुस्वा कर देता है। ये अखलाक की चीजें हैं, इससे बाहर आना पड़ेगा।
अपने दिलों को पाक साफ करना पड़ेगा। हसद के बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते, हसद क्यों होता है इसके मैंने दर्जे भी बतला दिए, हसद किन किन चीज़ों में जाए वो भी बतला दिया, कहाँ ना जाए वो भी बतला दिया। आगे ये बात बतलाता हूँ, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह वक्त के बहुत बड़े वली और मुहद्दिस गुजरे हैं, वो फरमाते हैं मैं मेरी बैठक और मेरे ताल्लुकात मेरी दोस्तियाँ वक्त के मालदार और करोड़पति लोगों के साथ रहती थी, तो मैं रोज़ाना किसी के सूज देखकर, किसी के कपड़े देखकर और किसी की अच्छी गाड़ी देखकर और किसी की अच्छी घड़ी देखकर और उसकी चाल ढाल देखकर हमेशा गमगीन रहता था कि ये आखिरकार मेरे पास ये नेमत क्यों नहीं आ रही है। फिर मैंने चेंज किया अपनी लाइफ और जिंदगी को कि मैंने गरीबों के साथ बैठना शुरू किया, गरीबों के साथ और अपने से कमतर लोगों के साथ मेरी अपनी दोस्तियां कायम कर दी, तो मेरे पर अल्लाह की जो नेमतें निछावर हुई थी उन नेमतों की मुझे कदर शुरू हुई कि मेरे साथ जो उठने बैठने वाले हैं वो मेरे से भी नीचे तबके के लोग हैं और मेरे से भी कमतर लोग हैं, उनके पास वो नेमतें नहीं जो अल्लाह ने मुझे दे रखी है, तो मुझे अपनी नेमतों की कदरदानी शुरू हो गई। इसीलिए अपनी मजलिसों को, अपनी दोस्तियों को, अपने कनेक्शनों को हमेशा अपने से नीचे वाले लोगों के साथ रखनी चाहिए, अपने से ऊपर वालों के साथ नहीं रखनी चाहिए। यह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की सीरत और इनकी तालीमात हमें बतला रही है। इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने यह बात भी इरशाद फरमाई है कि दुनिया के मामले में जो है इंसान अपने से कमतर आदमी को देखे तो इंसान को अपनी कदर होगी, अल्लाह ने जो उसको नेमतें दी उसकी भी कदर होगी, और दीन के मामले में इंसान अपने से आला दर्जे वाले को देखे कि मुझसे ज़्यादा तकवे वाला कौन, मुझसे ज़्यादा परहेजगार कौन, मुझसे ज़्यादा इबादत गुजार कौन। लेकिन आज हमारी गंगा जो है उल्टी बह रही है कि दुनिया में जो है इंसान को जो है कमतर वाले को देखने के बजाय ऊपर वाले को देखे। इसीलिए आदमी जब उसके पास 1 लाख रुपया होता है ना तो इसके फिराक में होता है कि मेरे पास 5 लाख कब हो जाए, इसके फिराक में उसके लिए बिल्ली के ख्वाब में छिछड़ की तरह वो ख्वाब देखते रहता है, क्योंकि उसकी बैठक करोड़पति लोगों के साथ है। ये एडिडास के शूज पहन सकता है, मेरे को कब नसीब होंगे, है ना, ये मफतलाल का कपड़ा पहन सकता है तो मैं क्यों नहीं पहन सकता। ये जो चीज़ें हैं इसको ख़त्म करना है, और वो ख़त्म कब होगी, जब हमारी ज़िंदगियों के अंदर सही मानों में अखलाक पैदा होंगे, और वो अखलाक कैसे पैदा होंगे, जब दिल की सफाई होगी। इसीलिए आखिरी बात अपनी बयान करता हूँ, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु जो है बयान फरमाते हैं, एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस लगी हुई थी, और उस मजलिस के अंदर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा के दरमियान में ये बात बतलाई कि मैं तुम्हें बतलाऊँ एक जन्नती आदमी को, मैं तुम्हें बतलाऊँ एक जन्नती आदमी। तो एक अंसारी सहाबी उस मजलिस में आ रहे हैं, हदीस में लिखा है कि उनके चेहरे के ऊपर से पानी के वजू के कतराट के जो टपक रहे थे, और उनके बाएं और लेफ्ट हैंड के अंदर और बाएं हाथ के अंदर जूते थे, और वो आकर बैठ गए, बिल्कुल सादा सादा जिंदगी वाले इंसान अंसारी सहाबी। साहबा ने, तमाम साहबा ने उनको देखा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इस अंसारी साहबी के बारे में जन्नत की बशारत दे रहे। दूसरे दिन इसी तरीके से वो साहबी आए और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मजमे से कहा कि देखो मैं तुम्हें एक जन्नती इंसान बतलाऊं, देखो वो आ रहे हैं। तो वही इस तरह पानी के कतरे टपक रहे थे, बाएं हाथ के अंदर जो है जूते थे, और वो बैठ गए। तीसरे दिन हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हुमा को दिल के अंदर ये दाइया पैदा हुआ कि आखिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इनके बारे में जन्नत की बशारत दे रहे हैं, तो मुझे इनके अमल को देखना है कि आखिर ऐसा कौन सा अमल है जिस पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इनको जन्नत की बशारत दी। मजलिस ख़त्म हुई, वो हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस जो है उस सहाबी के पास जाते और कहते हैं मेरा घर में कुछ झगड़ा हो गया है, तो मैं 2-3 दिन के लिए घर जाने वाला नहीं हूँ, मैं आपके घर पर कायम कर सकता हूँ। वो साहबी ने कहा कोई बात नहीं, आप आ सकते हैं। वो उनके घर गए, रात को देखा वो साहबी तो इत्मीनान के साथ सो रहे हैं, और सोने से पहले इनका जो कोई वजीफा होगा वो पढ़ा और उसके बाद लेट गए, तो तहज्जुद नहीं पड़ी, फजर की नमाज के लिए उठे। दिन में देखा तो दिन में भी इनका तो कोई ऐसा अमल नजर नहीं आता, यूनिक अमल नजर नहीं आता जिसकी वजह से यूँ कहा जावे कि इनके बारे में जन्नत
जन्नत की बशारत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे दे दी। तीन दिन गुजर गए और उनमें कुछ नज़र नहीं आया, तो तीन दिन के बाद कह रहे हैं मेरा घर में कोई झगड़ा वगैरह नहीं हुआ था, लेकिन मुझे आपका अमल देखना था, किस अमल की बुनियाद पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आपके लिए जन्नत की बशारत दे दी। तो आपके अंदर तो मुझे कोई ऐसा अमल नज़र नहीं आया, और करीब था कि इनके दिल के अंदर यानी हजरत अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस रदियल्लाहु अन्हुमा के दिल के अंदर उस अंसारी सहाबा की हकारत पैदा हो जाए। इससे पहले वो घर से निकल रहे थे तो वो सहाबी भी कह रहे अंसारी सहाबी, भाई मेरी ज़िंदगी में ऐसा कोई अमल नहीं है, अल्लाह के नबी ने कैसे कह दिया मुझे भी मालूम नहीं। वो घर से निकल रहे, फिर वो अंसारी सहाबी हजरत अब्दुल्ला को आवाज़ दे रहे कि इधर आओ, एक आखिरी बात सुन के जाओ, मुझे मेरी मेरे पास कोई अमल नहीं है, लेकिन मेरे दिल के अंदर कभी किसी के बारे में कीना, कभी किसी के बारे में बुग्स, मैंने कभी किसी के बारे में अपने दिल के अंदर जो है हसद नहीं रखा है। तो कहा यही वो चीज़ है जिसकी बुनियाद पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने आपको जन्नत की बशारत दे दी। हज़रत अक़दस उस्ताद मोहतरम मुफ्ती अहमद साहब खानपुरी दामत बरकातों अपनी किताब हदीस के इस्लामी मज़ामीन में इस वाक्य को बयान करने के बाद इफादात बयान करते हैं, फ़ायदा बयान करते हैं कि कितना आसान नुस्खा है जन्नत में जाने का हर मुसलमान के लिए, हर मोमिन के लिए, कि अपने दिलों को सिर्फ पाक साफ कर ले और अपनी ज़ुबान को जो है पकड़ के रखे, तो इंसान के लिए जो है जन्नत में जाना बहुत आसान। आज से यह तय करो कि इंशाल्लाह जो है हम अपनी जुबानों को जो है कभी किसी के ऐब में, कभी किसी की बुराई में, कभी किसी की गीबत में इंशाल्लाह इसको नहीं चलाएंगे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते कुलिल खैर व इल्ला फस्कुत, कि बोलना है तो खैर की बातें बयान करो वरना खामोश रहो। इसीलिए गीबत जहाँ जिस मजलिसों में हो रही हो उस मजलिस में डिफेंस करने का हुक्म है कि जो बयान करता उसको कह दो कि भाई हमारी मजलिस में किसी की गीबत ना करो। अगर आपको कुदरत थी उसको रोकने की, उसके बाद भी आपने उसको नहीं रोका, तो कल कयामत के दिन आपकी भी पकड़ होगी। आज हमारा माशरा इसकी दलदलों में फंसा हुआ है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है, कुरान की एक आयत है, नहनु फसलना बैनहुम मईशतन फिल हयातिद दुनिया व रफअना बादहुम फौका बाद। ये आयत करीमा 25वें पारे की है। अल्लाह ताला इसमें फरमाते हमने रिस्क को लोगों के दरमियान में तकसीम करके रखा है और किसी को ज़्यादा दिया है, किसी को कम दिया है, तो अल्लाह की तरफ से मुकद्दर है कि रोज़ी इंसान को जो उसकी तकदीर में है उतनी ही मिलेगी। इमाम शाफी फरमाते इस आयत के बाद मैंने जिंदगी में कभी किसी से जो है हसद नहीं किया रोजी के मामले में। आज हमको सबसे ज्यादा रोजी के मामले में ही तो हसद होता है। मैं पांच साल से बैठा हूं, मेरा काम उस तक दर्जे तक नहीं पहुंचा, ये पांच महीने से आया और इसका धंधा कहां से कहां चला गया है ना। जासूसियां करते लोग, इसके वहां आज कस्टमर पहुंचा है, मेरे वहां क्यों नहीं पहुंचा। और ये चीज़ होती है सौदे पे सौदा, ये भी हराम है, नाजायज़ है। किसी यहाँ किसी का सौदा हो गया, मुझे वो चीज़ मिल जाए इसके लिए मैं लोगों को बीच में डालूं कि उससे सौदा कैंसिल कर दे और मेरे साथ सौदा कर ले, तो सौदे पर सौदा करने से भी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मना फरमाया। ये चीज़ें अपने अंदर पैदा करने की ज़रूरत है, ये अखलाक की चीज़ें हैं, है ना। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि हमारे दिलों की सफाई कैसे होगी, बार बार अल्लाह के रास्ते में जाएंगे, हम अपनी तरबियत करेंगे, इस्लाह करेंगे, तो फिर अल्लाह ताला हमारे दिलों की जो गंदगी है नापाकी उसे ख़त्म करेंगे और दिलों के अंदर तवाज़ू आएगा, कनात आएगी, तकवा आएगा, सब्र आएगा, शुक्र की सिफत से अल्लाह मालामाल करेंगे और बार बार अल्लाह वालों की सोहबतों को इख्तियार करेंगे, अल्लाह वालों के पास जाएंगे, उनके हाथ पर हाथ देंगे और अपना इस्लाही ताल्लुक़ कायम करेंगे, तो इसकी बुनियाद पर अल्लाह ताला दिलों की जो जंग लगे हैं अल्लाह उसे ख़त्म फरमाएंगे। आज से नीयत करो कि अल्लाह ताला ने जो मुझे कहने की तौफीक दी आपने सुनी, अल्लाह हम तमाम को इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए और हसद की, गीबत की, कीना की, बुग्ज की, ये जो अंदर की बीमारियां हैं जो हराम का दर्जा रखती है, अल्लाह ताला हम तमाम की उससे मुकम्मल ज़िंदगी भर हिफाजत फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। मुफ्ती साहब के YouTube चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए और इनके ताज़ा बयानात के ज़रिए अपने इल्मी, इस्लाही और फ़िक्री अबियारी करते रहिए।